माँ, नवरात्रि के शुभ अवसर पर आपका आगमन हुआ है, तो जाने की जल्दी मत करना माँ। बड़े भाग्यशाली हैं हम, जो आपकी सेवा का शुभ अवसर मिला है। कुछ दिन और बिता लो माँ हमारे साथ। हमें अपनी सेवा और श्रृंगार का मौका दे दो। हमारे जीवन को धन्य धन्य कर दो माँ।